अस्सलाम वालेकुम। तो आज की हमारी ये वीडियो कफ के एक सिरप पुलमोनल के बारे में है। गले की खराश और खांसी की कसीर दुआ है। इलामात: गले की खराश, छींक का ज़्यादा आना, नाक का बहना, खांसी का आना, आंखों में पानी का आना। अगर ये इलामात आप में ज़ाहिर होते हैं तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी उम्र के बच्चे, बड़ी उम्र के बुज़ुर्ग और तमाम उम्र के अफराद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। गले में दर्द का होना और सांस लेने में दुश्वारी, अगर ये इलामात भी आप में ज़ाहिर होती हैं तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर से रुजू किए बगैर बिल्कुल इस सिरप का इस्तेमाल न करें और बच्चे को पहुँच से दूर रखें। यह मरकब दुआ आम सर्दी, ब्रोंकाइटिस और सांस की दीगर बीमारियों की वजह से होने वाली खांसी को दूर करने के लिए इस्तेमाल होती है। पुलमोनल सिरप को खाने के साथ लें। खुराक को दुगना न करें। हर दिन एक ही वक्त में दुआ लें। अपने आप को हाइड्रेट रखने के लिए काफ़ी मकदार में लिक्विड लें। इस दुआ को लेने के बाद 10 मिनट तक लेट न जाएं। किसी भी एलर्जिक रद्द अमल की सूरत में फौरी तौर पर अपने डॉक्टर से रुजू करें। सूरज की नुमाइश से बचें। इस दुआ को और खुश जगह पर 30 दर्जा सेंटीग्रेड से कम हरारत पर रखें। इस दुआ को लेने के दौरान तंबाकू नोशी बिल्कुल न करें। तरीका इस्तेमाल: से कबल बोतल को अच्छी तरह हिला लें। बालिग मर्द को 1 से 2 चम्मच तक दें और बच्चे को नफ से 1 चम्मच। लेकिन डॉक्टर से रुजू किए बगैर बिल्कुल इस सिरप को इस्तेमाल न करें और किसी भी एलर्जी की सूरत में फौरी अपने डॉक्टर से रुजू करें।
खुराक नीम गर्म पानी में मिलाकर दिन में 3 से 4 बार या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। एहतियात दर्जा हरारत में तब्दीली सिरप को कसीब या जमा सकती है। तो आज की मेरी ये वीडियो इख्तिताम पज़ीर है, तो हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।